बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम बनाने जा रहे हैं कावा, और जिसके लिए हमने कश्मीरी कावा लिया है, लेकिन आप कुछ भी ले सकते हो, पत्ती लाइट सी ले सकते हो, अगर इसको स्किप करना चाहते हो स्किप भी कर सकते हो। और 3 इलायचियाँ लिए, दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, 3 लौंगे लिए और हाफ अदद हमने लेमन लिया है। दूसरी तरफ हमने चूल्हे पे 1.5 कप पानी सॉसपैन में डाल लिया है। आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हो, और इसको हम बबल्स आने तक के लिए वेट करेंगे। ये देखिए बबल्स आने शुरू हो चुके हैं, और थोड़े से और बबल्स आएंगे तो हम इसमें जो सी चीज़ें हैं वो ऐड कर देंगे। ये देखिए ये बबल्स जो से इसके तेज़ हो गए हैं और बड़े पूरा सही बॉयल हो रहा है। तो हम इसमें अपने चीज़ें ऐड कर रहे हैं, इंग्रेडिएंट्स, और ये लौंगे, ये दालचीनी, ये लौंगे, और आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं। जो बीपी के ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं वो इसको स्किप कर दें, वरना इसमें लाइट सा वो नमक डाल सकते हैं आप। ये हमारा तकरीबन तैयार हो चुका है। अब इसे हम कप में निकाल देंगे, और अगर आप इसमें पुदीना भी ऐड करना चाहते हैं तो वो भी 2-3 पत्ते ऐड कर सकते हो। ये देखें, अगर तो कोई डाइट नहीं कर रहा तो ये बगैर डाइट के यूज़ कर रहा है, मतलब जिसको स्मार्ट नहीं होना, खाली ये टेस्ट के तौर पर यूज़ करना है, तो आप इसमें शहद यानी हनी या फिर शुगर थोड़ी सी ऐड कर सकते हो। हम लोग इसमें, अगर आप डाइट भी करें तो शुगर ये डाल सकते हो, हनी थोड़ा सा टेस्ट के लिए। और एंड पे हम लोग इसमें लेमन के कुछ ड्रॉप्स डाल रहे हैं, और हमारा आज का कावा जो है वो रेडी हो चुका है। और अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए, हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।